हेलो फ्रेंड्स। तो देखिए, जिस भी आदमी को अगर छींक नहीं आती है तो वो क्या करे, किस तरह से छींके। तो आज छींकने का टेक्निक हम आप लोगों को बताते हैं। बहुत आदमी को क्या होता है, छींक आने के बावजूद भी छींक नहीं आता है। वो क्या होता है, बस इतना ही रह जाता है, तो वो पूरा छींक नहीं पाता है। तो आज हम आप लोगों को छींक के बताएंगे कि छींकने की क्या तरीका होती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये लकड़ी है, ये लकड़ी है। ये लकड़ी को कुछ नहीं करना है, बस इसे इस तरह से फिर भी नहीं आ रही है छींक। दूसरा में ट्राई करते हैं। देखिए, नाक सुरसुरा रहा है लेकिन फिर भी छींक नहीं आ रहा है। बहुत आदमी बोलता है कि छींकिए छींकिए, किस तरह से छींके। लकड़ी करके देखते हैं नाक में। छींक नहीं आ रहा है लेकिन खांसी आ रहा है। छींकना कितना कठिन है, इसलिए छींक रहे हैं। ट्राई करते हैं छींक आ रही कि नहीं आ रही है। नहीं आ रही। देखिए दोस्तों, छींक नहीं आ रही है। नाक सुरसुरा गया, आँख में पानी भी आ गया, लेकिन छींक नहीं आया। फिर भी ट्राई करिए रहे हैं। मुश्किल है छींकाना। कपड़ा लीजिए। देखिए, मेरे हस्बैंड करके दिखा रहे हैं, हमसे तो नहीं हो पा रहा है। आँख में पानी आ जाता है। आँख में पानी आ जाता है लेकिन छींक नहीं आता है। देखिए, आँख में पानी आ गया है। तो बहुत कठिन है छींकना। ट्राई मारिए। बहुत आदमी ट्राई करता है कि किस तरह से लोग नाक में लकड़ी लेके उसको ऐसे से सुरसुराता है और उसके बाद छींकता है। हमें तो नहीं लग रहा है कि छींक आती होगी। सुरसुरी आती है लेकिन छींक नहीं आती है। छींक आएगी। बहुत ट्राई करने के बावजूद आ सकती है, लेकिन अभी तक आई नहीं है। देखिए, मेरे हस्बैंड करके दिखा रहे हैं, हमसे तो नहीं हो पा रही है। छींकना बहुत कठिन है। आँख में पानी आ जाती है लेकिन छींक नहीं आती है। फिर भी कोशिश ट्राई कर रहे हैं। मुश्किल है छींकाना। हम भी ट्राई कर रहे हैं।
तब उतना देर तक मेरा हंसी ताली मारो आ गया चीख। थैंक यू दोस्तों। देखिए हमसे नहीं हुआ, लेकिन मेरे हस्बैंड आप लोगों को छींक के दिखा दिए कि कितना जोर से छींक आती है। हमसे तो हो ही नहीं पा रहा है, हम छींकने की कोशिश कर रहे हैं। खांसी आ जाती है लेकिन छींक नहीं आती है, बहुत कठिन है। तो हम तो छींक नहीं पाए दोस्तों, लेकिन मेरे हस्बैंड छींक के दिखा दिए। तो इनके लिए आप लोग लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम तो फेल हो गए लेकिन मेरे हस्बैंड करके दिखाएं। अगले बार जो है सोना को कोशिश करवाएंगे कि वो जो है आपका चैलेंजिंग पूरा कर सके। हाँ, पूरा करेगी। थैंक यू गाइस। आप लोग को अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें, लेकिन सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।